नमस्कार बिना प्याज रसुण गोटे सुंदर रेसिपी बनैबा। प्रथम मसला प्रस्तुत करवा। तो गोटे ब्लेंडिंग जार में दे दूची 2 चम्मच पुस्तक आउ 1.5 चम्मच देखो अच्छी चारुमगज। जदि चारुमगज ना या बदल आप 8 10 टी काजू नहीं पारे। अल्प पानी देकी आम अध घंटा जाके एमती भिजेकी रखीदे। आउ अध घंटा पर आम आपको चिकन करके बाटी नेबा। एबे देखो परिवार अच्छी गोटे टमाटो 10टा मुझे पोटल 2टा आलू आलू को अपन चाहिए स्किप करें। गोटे छोट साइजर अदा आ गोटे कंचा लंका अच्छी। एबे पोटल को देखो आम यहपरी भाव में पिल करना। प्रथमे कंचा लंका अदा आ टमाटो को आम छोट छोट कर काटिकी चिकन करके बाटी नेबा। तो यहपरी भाव में आम पोटल को काटिबा। तो पिल कर सारा पर ताको धोईदेबा। तापरे तो दुई पट साइड्र मुंडी को काटी सारापर यहपरी भाव में ताको 4 भाग करवा। देखो एमती पूरा गोटा होगी थी किंतु 4 खंड आप करदेवे। यहपरी भाव में आलू को एमती लंबा कर काटी आ सब पोटल को सेपरी भाव में काटी नहीं। ए टमाटो अदा और कंचा लंका को एमती छोट छोट कर काटिबा ब्लेंड करना। एबे आमे कौन करबा हाफ चम्मच हलदी गुंड को ये देदेबा। आउ हाफ चम्मच कम अच्छी लुण टिके आम ये आड करदे। हलदी गुंड और लुण देकी पोटल को आलू को आम भल भाव में मिक्स करना। जमीक लुण हलदी पोटलर चारिपटे आलूर चारिपटे बहुत भल भाव में लगी। एमती आम हाथ में टी रगड़ नवा जोटा कि बेसी सुविधा हम। एबे आपको आम छाणी नेबा। हाँ आज्ञा ये रेसिपीटा आम करुचे पोटल कुरमा बिना प्याज रसुण। तेल आमर गरम हो सारा। तेल गरम होगापर गैस फ्लेम को लो करदे। आउ जितकी धरब पोटल से 4-5 खंड आड करदे। कभर करने सागे सागे। तापर गैस फ्लेम को टिके हाई करदे। स्टार्टिंग रू हाई रे पकेले कौन हम ना से बेसी तेल छिटकिब। आगे सागे सागे घोड़े देली ताकि तेल छिटका टी कम हो। एबे नेउटे देबा सब पोटल को। तापर पोटलर कलर जो चेंज हो आसो यहाँ जानवे जे हो सारा। आम आपको साइड करना भलरे आप फ्राए करेंगे ना तो टिके कंचा रही। कंचा रही तार स्वाद भल लगे कि बेसी जदि आप फ्राए करदे ताल स्वाद टे ठीक रही। एबे बाकी थी अन्य पोटल को भी देदेबा सागे सागे कवर करना ताकि तेल छिटका पड़ोनी टिके गोले नेबा। एबे ये मध्य हो गलानी आपको साइड करना। आलू को मध्य सेम प्रोसेस रे आमे फ्राए करना। रेसिपीटी बहुत शीघ्र हो ओषा बार व्रत भी पूरा परफेक्ट रेसिपी। जेहेतु आज सोमवार मुझको आज बनई। तो आलू हो सारा पर आलू को साइड करना। आ गोटे मु कड़े बसई देछि से तेल दे देछि। अपन चाहिए से सेम कड़े छणा तेल को बाहर करिकी रेसिपीटे बन पारे। हाफ चम्मच जीरा गोटे तेजपत्र आड करदे। गैस फ्लेम भी लो रे अच्छी। जो बाटिकी रखि टमाटो कंचा लंका अदा को से देदेबा टिके मिक्स करनबा। एबे आमे कौन करबा ना से सब अच्छे आमर सुखा मसला जमती कि अच्छे आमर अल्प टिके देदेबा आमे लुण। तापर से देदेबा आम काश्मीरी रेड चिली हाफ चम्मच भी कम देछि। हाफ चम्मच भी कम अच्छी आमर हलदी पाउडर जीरा पाउडर हाफ चम्मच और धनिया पाउडर गोटे चम्मच बस एतकी मसला आम देबा। ये सबू को आम भल भाव में मिक्स करनबा कवर करनबा ताकि मसला सीझा संगे टिके कम समय में आम रेसिपीटी बनी पार। देखो मस्टर्ड बहुत भल भाव में आमर तेल बाहरी आसलानी। आपको आ बेसी करें। एबे आमे कौन करबा ना जो बाटिकी रखिथिबा पुस्तक चारुमगज को से आड करदबा। आड कर सारा पर भलरे ताको मिक्स करनबा। गैस फ्लेम लो टू मीडियम रे सेमती थिबो कवर करनबा। आको आमे टिके चेक करबा ताकि एटा बहुत शीघ्र हो जिवो। जदि काजू पकईचंती ताले मझे मझे बहुत थर चेक करदे कारण काजूटा कड़े रे बहुत शीघ्र लगी जिवो। एबे आपण देखंतु धीरे धीरे हमर मसलाटा हेबाको लागलानी। मो बारंबार एथि कवर करनो जे जेमती केटा शीघ्र हो जिवो। तो एबे ता ऊपर बहुत भलरे आमर तेलटा देखो बाहरी आसलानी। एबे जो आलू आ पोटल को आम फ्राए करके रखी ताको आम ये आड करदबा। भल भाव में मिक्स करनबा कवर करनबा जेमती कि मसलार सब फ्लेवर ए फ्राए ऊपर को चली आसो। तो ये देखो मुझे कवर करने कवर उठे 2 मिनट पर आम से कौन करवा ना हाफ चम्मच कस्तूरी मेथी से आड करदबा। तो ये भलरे मिक्स करनबा।
आ बेसी समय आपको कषानी अल्प टिके समय जस्ट 2 मिनिट पाखापाखि ही कषा। तो 2 मिनिट पर मु कौन कर गोटे ग्लास गरम पानी से दे दूची। बेसी पानी देके आपको सिझा दरकार नहीं कहीं ऑलरेडी आमर आलू आ पोटल को आम फ्राए कर। तो ये देखो जमती कि आलू पोटल टे बुड़ी जाऊँ से ही पानी देवे। हाई फ्लेम आम फुटिया छाड़देवा। आलू आ पोटल ए मझे मझे चेक करुवे। एवं मुझे कौन करना गोटे कप्र नड़िया को एमती ब्लेंड कर नहीं हाफ कप पानी देकी ता रसटा ये बाहर कर देछि। नड़िया रस टिके देले पोटल कुर्मार कलर आउ टेस्ट अधिक आसीबो। आ तरकारी फुटिया को 2 मिनिट थिबो बा हेबा पई 2 मिनिट थिबो से ही समय आप नड़िया रस को देवे बा नड़िया रस को दे सारा पर आप 2 मिनिट केवल आपको फुटेबे। एबे गोटे चमच फ्रेश सर अच्छी ये रेसिपी के आउ टे क्रीमी टेक्सचर देवाईका यहाँ किंतु बिल्कुल ऑप्शनल अच्छी जदि देवे ताले बहुत भल फ्रेश सर यहाँ सर को दे सारापर आम से कौन करवा ना धनिया पत्र को देदेवा। आ 2 मिनिट पर आम गैस फ्लेम को ऑफ करना आ प्रस्तुत होमर ये बिना पियाज रसुण पोटल आलू कुर्माटी। जदि आपण मोर ये भिडियोटी भल लगी ताले लाइक कमेंट और मो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करने। एबे देखो केते सुंदर भाव रेसिपीटी होती। आज मैं ये रोज नमस्कार जय जगन्नाथ।